आज हम सीबीएस का चैप्टर नंबर 89 पढ़ेंगे, हार्ट साउंड्स। सो फर्स्ट हम लोग इंट्रोडक्शन देखेंगे। हार्ट साउंड्स आर द साउंड्स प्रोड्यूस्ड बाय मैकेनिकल एक्टिविटीज़ ऑफ हार्ट ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल। हार्ट साउंड्स वो साउंड्स हैं जो हार्ट के मैकेनिकल एक्टिविटीज़ के द्वारा प्रोड्यूस होती हैं ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल। फिर यहाँ पे हार्ट साउंड्स किस किस वजह से प्रोड्यूस होती हैं। फर्स्ट है फ्लो ऑफ ब्लड थ्रू कार्डियक चैम्बर में जब ब्लड फ्लो होता है उसकी वजह से हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। कॉन्ट्रैक्शन ऑफ कार्डियक मसल के कॉन्ट्रैक्शन से भी हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। क्लोजर ऑफ वॉल्स ऑफ द हार्ट में जो वॉल्स है उसके क्लोज होने से भी हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। हार्ट साउंड्स आर हर्ड बाय प्लेसिंग द ईयर ओवर द चेस्ट और बाय यूजिंग स्टेथोस्कोप और माइक्रोफोन। दीज साउंड्स आर ऑल्सो रिकॉर्डेड ग्राफिकली। हार्ट साउंड हम अपने चेस्ट पर कान लगाकर या स्टेथोस्कोप यूज़ कर और माइक्रोफोन यूज़ कर पता सुन सकते हैं और ये ग्राफिकली रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। डिफरेंट हार्ट साउंड्स। 4 हार्ट साउंड्स आर प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल। ईच कार्डियक साइकिल में कितने हार्ट साउंड्स प्रोड्यूस होते हैं? 4। फर्स्ट एंड सेकेंड हार्ट साउंड्स आर कॉल्ड क्लासिकल हार्ट साउंड। फर्स्ट और सेकेंड हार्ट साउंड्स को हम क्या बोलते हैं? क्लासिकल हार्ट साउंड्स एंड आर हर्ड बाय यूजिंग द स्टेथोस्कोप। हम फर्स्ट और सेकेंड हार्ट साउंड को कैसे सुन सकते हैं? स्टेथोस्कोप की हेल्प से। दीज 2 साउंड्स आर प्रोमिनेंट। ये जो फर्स्ट एंड सेकेंड साउंड है वो प्रोमिनेंट होते हैं और ये किसकी तरह रिजेंबल करते हैं? स्पोकन वर्ड लब और डब। जो फर्स्ट हार्ट साउंड है वो लब प्रोड्यूस करता है और जो सेकेंड हार्ट साउंड है वो डब प्रोड्यूस करता है। जो थर्ड हार्ट साउंड है इज़ अ माइल्ड साउंड। वो बहुत माइल्ड साउंड है। इट इज़ नॉट हर्ड बाय यूजिंग स्टेथोस्कोप। ये हम स्टेथोस्कोप की हेल्प से नहीं सुन सकते बिकॉज ये माइल्ड साउंड है, बहुत स्लो होता है। इन नॉर्मल कंडीशन में हम इसे स्टेथोस्कोप से नहीं सुन सकते बट इट कैन बी हर्ड बाय यूजिंग माइक्रोफोन की हेल्प से हम थर्ड हार्ट साउंड्स को सुन सकते हैं। फोर्थ हार्ट साउंड इज़ एन इनऑडिबल साउंड। ये हम नहीं सुन सकते, ये इनऑडिबल होता है फोर्थ हार्ट साउंड। इट बिकम्स ऑडिबल इन पैथोलॉजिकल कंडीशन। जो फोर्थ हार्ट साउंड है वो सिर्फ पैथोलॉजिकल कंडीशन में ही हम उसे सुन सकते हैं। जब हमें कोई प्रॉब्लम होगा, कोई डिजीज़ होगा, कोई भी पैथोलॉजिकल कंडीशन होगा तो हम फोर्थ हार्ट साउंड उस समय सुन सकते हैं। दिस साउंड इज़ studied only by graphic registration, that is phonocardiogram। अब हम यहाँ पे देखेंगे इम्पोर्टेंस ऑफ हार्ट साउंड्स। स्टडी ऑफ हार्ट साउंड्स हैज़ इम्पोर्टेंट डायग्नोस्टिक वैल्यू इन क्लिनिकल प्रैक्टिस बिकॉज अल्ट्रेशन इन हार्ट साउंड्स इंडिकेट्स कार्डियक डिजीज़। हम हार्ट साउंड्स की हेल्प से हम ये पता लगा सकते हैं हमें कोई हार्ट डिजीज़ तो नहीं है या वॉल्व से रिलेटेड कोई डिजीज़ तो नहीं है। हार्ट की कोई भी प्रॉब्लम होगी वो हम हार्ट साउंड से भी पता लगा सकते हैं, इसलिए हार्ट साउंड्स के बहुत इम्पोर्टेंस हैं। अब हम फर्स्ट हार्ट साउंड पढ़ेंगे। फर्स्ट हार्ट साउंड इज़ प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन पीरियड एंड अर्लियर पार्ट ऑफ एग्जैक्शन पीरियड। कॉज क्या है फर्स्ट हार्ट साउंड का? कॉजेज ऑफ फर्स्ट हार्ट साउंड। Major cause of first heart sound is a sudden and synchronous means simultaneous closure of atrioventricular valves। सडनली अचानक से साथ में जब हमारा एट्रोवेंट्रिकुलर वॉल्व जो है वो क्लोज होता है तो उसके वजह से हमारा फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। हाउएवर सम अदर फैक्टर्स आर ऑल्सो इन्वॉल्व। फिर भी और भी अदर फैक्टर्स है जो इसमें इन्वॉल्व होते हैं। 4 टाइप्स ऑफ फैक्टर्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द प्रोडक्शन ऑफ फर्स्ट हार्ट साउंड। वो 4 फैक्टर्स क्या हैं वो हम यहाँ पे देखेंगे। हमारे वो 4 फैक्टर्स हैं वॉल्वुलर फैक्टर, वेस्कुलर फैक्टर, मस्कुलर फैक्टर, एट्रियल फैक्टर। अब हम कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फर्स्ट हार्ट साउंड देखेंगे। फर्स्ट हार्ट साउंड इज़ अ लॉन्ग, soft and low pitch sound. It resembles the spoken word love. The duration of this sound is 0.10 to 0.17 second. Its frequency is 25 to 45 cycle per second. जो फर्स्ट हार्ट साउंड है वो देर तक लंबा और सॉफ्ट लो पिच साउंड है। वो हमारे स्पोकन वर्ड लब की तरह सुनाई देता है, लब। और उसका ड्यूरेशन क्या है इस साउंड का, फर्स्ट साउंड का? 0.10 to
0.17 सेकेंड, और जो इसकी फ्रिक्वेंसी है वो 25 to 45 साइकिल्स पर सेकेंड होती है। फर्स्ट हार्ट साउंड एंड ईसीजी। जो ईसीजी में हमारा आर वेव होता है वो हमें फर्स्ट हार्ट साउंड इंडिकेट करता है, जो आर वेव का पिक होता है वो हमें फर्स्ट हार्ट साउंड इंडिकेट करता है। अब हम सेकेंड हार्ट साउंड पढ़ेंगे। सेकेंड हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस एट द एंड ऑफ प्रोटोडायस्टोलिक पीरियड। कॉज क्या है इसका? कॉज ऑफ सेकेंड हार्ट साउंड। सेकेंड हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस ड्यू टू सडन एंड सिंक्रोनस मतलब साइमल्टेनियसली क्लोजर ऑफ सेमिलुनार वॉल्स। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सेकेंड हार्ट साउंड क्या है? सेकेंड हार्ट साउंड इज अ शॉर्ट, इसका अपोजिट है। जो फर्स्ट हार्ट साउंड है ना वो लॉन्ग था, सॉफ्ट था, लो पिच था ना, उसका अपोजिट हमारा सेकेंड हार्ट साउंड का कैरेक्टरिस्टिक्स है। शॉर्ट है, शार्प है, हाई पिच्ड है, और इट्स रिजेंबल एज ए स्पोकन वर्ड डब की तरह सुनाई देता है। ड्यूरेशन ऑफ सेकेंड हार्ट साउंड क्या है? 0.10 to 0.14 सेकेंड। इट्स फ्रिक्वेंसी इज 50 साइकिल्स पर सेकेंड। फर्स्ट हार्ट साउंड में हमारा फ्रिक्वेंसी क्या था? 25 to 45 साइकिल पर सेकेंड था। यहाँ पे हमारा 50 साइकिल्स पर सेकेंड है सेकेंड हार्ट साउंड में। सेकेंड हार्ट साउंड्स एंड ईसीजी। सेकेंड हार्ट साउंड कोइंसाइड्स विथ टी वेव इन ईसीजी। जो टी वेव होता है ईसीजी में हमें सेकेंड हार्ट साउंड इंडिकेट करता है। इट मे प्रीसीड द टी वेव और इट मे कमेंस आफ्टर द पीक ऑफ टी वेव। अब हम थर्ड हार्ट साउंड पढ़ेंगे। थर्ड हार्ट साउंड इज अ लो पिच्ड साउंड दैट इज प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग रैपिड फिलिंग पीरियड ऑफ कार्डियक साइकिल। ये रैपिड फिलिंग पीरियड के समय हमारा थर्ड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। इट इज़ ऑल्सो कॉल्ड वेंट्रिकुलर गैलोप और प्रोटोडायस्टोलिक गैलोप एज इट इज प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग अर्लियर पार्ट ऑफ डायस्टोल। यूजुअली द थर्ड हार्ट साउंड इज इनऑडिबल इफ स्टेथोस्कोप इज़ यूज। अगर हम यूजली क्या होता है, जब हम स्टेथोस्कोप यूज़ करते हैं तो हम ये थर्ड हार्ट साउंड को नहीं सुन सकते बिकॉज ये इनऑडिबल होता है। बट इट कैन बी हर्ड बाय यूजिंग माइक्रोफोन। बट अगर हम माइक्रोफोन यूज़ करेंगे तो हम थर्ड हार्ट साउंड को सुन सकते हैं। कॉजेज ऑफ थर्ड हार्ट साउंड। थर्ड हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस्ड बाय रशिंग ऑफ ब्लड इनटू वेंट्रिकल्स। थर्ड हार्ट साउंड हमें कैसे प्रोड्यूस होता है? जब ब्लड हमारा एट्रिया से वेंट्रिकल्स में आता है उस समय ड्यू टू वाइब्रेशन सेटअप इन वेंट्रिकुलर वॉल ड्यूरिंग रैपिड फिलिंग फेज। इट मे ऑल्सो बी ड्यू टू वाइब्रेशन सेटअप इन कॉर्डा टेंडिना। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ थर्ड हार्ट साउंड्स। थर्ड हार्ट साउंड इज अ शॉर्ट low pitched sound. Duration of this sound is 0.07 to 0.10 second. Its frequency is 1 to 6 cycles per second. Third heart sound and ECG. Third heart sound appears between T and P waves of ECG. थर्ड हार्ट साउंड हमारा टी और पी वेव के बीच में दिखाई देता है ECG मशीन में। अब हम फोर्थ हार्ट साउंड पढ़ेंगे। नॉर्मली द फोर्थ हार्ट साउंड इज इनऑडिबल साउंड। इट बिकम्स ऑडिबल ओनली इन पैथोलॉजिकल कंडीशन। इट इज़ स्टडीड ओनली बाय ग्राफिकल रिकॉर्डिंग दैट इज़ बाय फोनोकार्डियोग्राफी। हमने पढ़ा था जो फोर्थ हार्ट साउंड है वो इनऑडिबल साउंड है, हम इसे सुन नहीं सकते। ओनली पैथोलॉजिकल कंडीशन में ही हम इसे सुन सकते फोर्थ हार्ट साउंड को, और ये ग्राफिकल रिकॉर्डिंग से भी हम इसे स्टडी कर सकते हैं बाय फोनोकार्डियोग्राफी। दिस साउंड इज प्रोड्यूस ड्यूरिंग एट्रियल सिस्टोल। फोर्थ हार्ट साउंड हमारा कैसे प्रोड्यूस होता है? ड्यू टू एट्रियल सिस्टोल, ड्यूरिंग एट्रियल सिस्टोल, लेट डायस्टोल। इट इज़ कंसिडर्ड एज द फिजियोलॉजिकल एट्रियल साउंड. It is also called atrial gallop or pre-systolic gallop. Causes of fourth heart sounds. Fourth heart sound is produced by contraction of atrial musculature and vibrations are set up in atrial musculature, flaps of the atrioventricular walls during systole. It is also due to vibration set up in the ventricular myocardium because of ventricular distension during atrial systole. Characteristics of fourth heart sounds. Fourth heart sound is a short, low-pitched sound. Duration of this sound is 0.02 to 0.04 second. Its frequency is 1 to 4 cycles per second. Fourth heart sounds and ECG. Fourth heart sound
coincides with the interval between the end of P wave and the onset of Q wave. यहाँ पर हार्ट साउंड्स का टेबल दिया गया है. इसमें कॉजेज, अकर्स ड्यूरिंग, कैरेक्टरिस्टिक्स, ड्यूरेशन, फ्रीक्वेंसी, रिलेशन विथ ECG, नंबर ऑफ वाइब्रेशंस इन फोनोकार्डियोग्राम, हाँ, फर्स्ट हार्ट साउंड, सेकेंड हार्ट साउंड, थर्ड हार्ट साउंड, फोर्थ हार्ट साउंड, सबका हमें यहाँ पर कॉजेज, अकरेंस और कैरेक्टरिस्टिक्स, ड्यूरेशन सब कुछ दिया गया है. आप लोग एक बार पढ़ सकते हैं. तो हमारा चैप्टर नंबर 89 हार्ट साउंड्स कंप्लीट हो गया है. नेक्स्ट वीडियो में हम चैप्टर नंबर 90 पढ़ेंगे, कार्डिक मर्मर. इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, जो इम्पोर्टेंट है वो मैं बता दूँगी. तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में.